यूज़ करेंगे, वेपराइजर्स यूज़ करेंगे। इसमें जो एयर के सेक्स होते हैं उसमें इन्फ्लेमेशन हो जाता है, कभी कभी फ्लूइड फील हो जाता है। सिम्टम आएंगे फ्लेगम या पर्स कफ में, फीवर, चिल्स। ट्रीटमेंट होगा इसका एंटीबायोटिक्स। अस्थमा, ब्रोंकियल अस्थमा, इसमें होता है, इसमें एयरवेज इन्फ्लेम हो जाते हैं, छोटे हो जाते हैं और स्वेलिंग होती है क्योंकि ज़्यादा म्यूकस बन जाता है। इसके सिम्टम्स देखेंगे तो डिफ़िकल्टी ब्रीदिंग, चेस्ट पेन, कफ, वीजिंग और समटाइम्स फ्लेयर अप। इसका ट्रीटमेंट होगा ब्रोंकियोडायलेटर्स, स्टेरॉइड, एंटी इन्फ्लामेटरी। अगर कोई स्मोकिंग करता है तो स्मोकिंग को स्टॉप करने का बोलेंगे और सपोर्टिव ऑक्सीजन थेरेपी देंगे।